यात्रा से आए हैं, दर्शन हो गई थी बस। जैसे आटा चक्की होते ना जो पिसाते, वहीं पे हम लोग निकल गए थे। 2 बच्चे हमारे, बाकी बच्चे उधर ही रह गए थे। बस हम 4 जने हम आ गया। हम बिल्कुल अचानक से ऐसे ही आ गया, पूरा बहने लगा, पूरा गंदगी पता नहीं कहाँ से आ गया, ऊपर से पूरा आ रहा था, पूरा पहाड़ आ गया। समझ ही नहीं आ रहा कहाँ, सबको इधर उधर भागने लगे। आप भी दब गए थे? नहीं, हम दबे नहीं, तब सर हम पहाड़ पे चढ़ गए थे, पत्थर के पास। छोटा लड़का को बचाए, वो आगे चल गया था, हम उनको बाजू पकड़े तो ऊपर चढ़ गए हम। इनको नहीं पता, इनको मेरे जेठ बचाया था, जेठ ने लगा दिया। उनका अपना घर वाली खोजने बोला तो इसको लेके जाओ, गाड़ी में बिठा दी, तो हम आ गए इधर। बाकी सब उधर है। तो अभी मिले आपको बाकी आपके? मेरे को भी कोई नहीं मिला अभी। परिवार में कौन कौन अभी? परिवार में मेरा पति है, 3 बच्चे हैं, बाकी सारे उधर ही हैं अभी। बस 2 ही में इधर आए। पति और बच्चे मिल गए? नहीं मिला। लंगर लगा था, लंगर में हमने प्रसाद खाया, तो हम कोई चलने वाले थे, पार्क क्रॉस करने वाले, तब एक आवाज आई ऊपर से। जब देखा ऊपर से छड़ा मिट्टी और मलबा ही आ रहा था। सभी ने बोला भागो भागो, जैसे भागे, थोड़ा सा भागे, हम नीचे आ गए। जो हमारे बैक साइड हाँ, मिट्टी, लकड़, पत्थर बड़ा बड़ा आ गया। भागते भागते मैंने इसको पकड़ा है, एक गिर गया नीचे, फिर मैंने इसको पकड़ा, मैंने बैग को फेंका, इसको पकड़ा। जैसे मैंने इसको पकड़ा, मैं पेड़ पे लगा लिया इसको, फिर मैं मिट्टी से ऊपर से दब लगी, मैं गिर गया। गिरने से मेरा अंदर इसका भी और मेरा दम घुट गया। उधर से मेरे से ऐसे ही वो माता रानी का ऐसे आवाज निकल गई, जय चंडी मां। फिर मैं 5 बार ऐसे बोला, मेरे को हौसला मिला और इतना मेरे को याद था कि बच्चा मेरे हाथ में है। पर देखा, मैं नजर देखी, वो बच्चा दिख नहीं रहा, बाजू मेरे डूबे, अगर मैंने छोड़ा नहीं इसको। फिर मैंने जैसे खींच के इसको निकाला तो मैं देखा कि मेरा बच्चा ही। मैंने पारुष बोलता, हाँ पापा। मेरे साथ में एक सीआरपी वाला डूबा था, वो भी अंदर था। जैसे वो बाहर निकला, उसने मेरे ऊपर एक बॉडी, उसको बंदा था, उसको निकाला, फिर मैंने बच्चा उसको दिया, फिर मेरे को निकाला। हम बच गए। हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी लकड़ आई थी, उससे हमें थोड़ा सा मिल गया कि ऊपर मलबा और थोड़ा कम आया, इसलिए बच गए। फिर हम आए, मेरी मिसी थी मेरी, तो ये तो मेरे को दिखी नहीं। मैंने बहुत चलाया, माता से भीख मांगी कि माता रानी मेरे को जीवन साथी मिल जाए, एक बार तेरे दरबार जरूर आऊंगा। मगर बाद में ये भी मेरे को आगे थे हम नीचे, फिर ये भी मिल गई। मगर उधर बहुत तबाही हुई है मेरे हिसाब से। मैं आंकड़ा लगा रहा हूँ 50-60 बंदे तो दरिया में चले गए होंगे, ज्यादा नहीं ज्यादा 60-70 तो मलबे के नीचे होंगे। मतलब कि बहुत ही ज्यादा। और लंगर वाले थे जो जहाँ बहुत जगह खत्म हो गई, और लंगर वाले भी नहीं भाग पाए, बहुत बुरी कंडीशन है। और क्या बॉर्डर के लोग, क्या किश्तवाड़ के लोग बहुत अच्छे, इन लोगों ने बहुत हेल्प की। उस टाइम हम रोटी शोटी बांट रहे थे सारे, तो पीछे आवाज आने शुरू हुई पीछे से, जैसे ही क्लाउड बर्स्ट हुआ ना पीछे उधर। आप उधर ही थे? हाँ, वो तो हमें पता नहीं चला। पीछे हमारे बैक साइड में नाला है, बहुत बड़ा नाला है। नाले के साथ है ये लंगर? चिशोती जो मेन ग्राउंड है उनकी, उधर 2 मंदिर है, काली माता का मंदिर है, एक मेवनाग का मंदिर है, मेन बड़े अच्छे जो मशहूर वो है। पाडर का जो मेवनाग सबका है, वो मानते हैं इसको। तो मैं उधर रोटी चला रहा था, तो पीछे से आवाज आई, ऐसे कोई वो आता ना, ऐसे शोर सा आता बहुत। पीछे देखा मिट्टी मिट्टी है उधर नाले में से मतलब निकल रही है। तो मैंने सबको बोला भागो, जितनी जल्दी भाग सकते हैं, और भाग सके ही नहीं हम, क्यों 1 मिनट का टाइम नहीं लगा। उसके बाद कोई पता नहीं चला क्या हुआ, क्या नहीं। फिर मैं भी मलबे पे दब गया। मेरा बेटा, मैंने ऐसे पकड़ के उसको, ऐसे पकड़ के, तो मैं भी मेरे ऐसे ही रहा। ये बेटी थी मेरे ऊपर बेचारी, और मेरे ऊपर एक लेडीज थी, नीचे भी एक लड़की थी। हमने हाथ हूथ हिलाए तो किसी ने नहीं, उस टाइम देख ही नहीं पा रहा था। फिर ये बेटी मेरी बड़े मुश्किल से निकल के आई है, इसका पाँव फ्रैक्चर हो गया है, मगर इसने हिम्मत करके भी इसने बंदों को आवाज लगाई। फिर मेरे फौजी वगैरह आ गए, उन्होंने हमें ऊपर से निकाला। उन्होंने रेस्क्यू एकदम से शुरू हो गया? हाँ, उसी टाइम फौजियों ने उसी टाइम शुरू कर दिया। आर्मी ने एकदम से? आर्मी हमारे साथ ही थी ना उधर, कम से कम 20-25 बंदे हमें जो प्रोटेक्शन मिल रखी थी। फौज, आर्मी थी, पुलिस थी, तो आर्मी वालों ने उसी टाइम अपना अभियान शुरू कर दिया। हमें आर्मी वालों ने बाहर निकाला उस टाइम। हाँ, फिर उधर से उन्होंने करके, फिर गाड़ियां करके हमें नीचे
अठोली हॉस्पिटल में पहुंचाया। अठोली वालों ने और नीचे जो बंदे हैं उन्होंने काफी मदद की। जो बंदे रिटायर हो चुके थे, जो लेडीज या जेंट्स, वो सारे बंदे आगे, उन्होंने ग्लव्स डाल के सबका ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। कोई बंदा घर से कपड़े उठा के ला रहा है, कोई बिस्कुट ला रहा है, कोई पानी ला रहा है, कोई मतलब अठोली वालों ने बहुत ज्यादा मदद की उस टाइम। इधर किश्तवाड़ में भी आके सबने, किसने खाना, किसने बिस्कुट, सबने अच्छा किया, ऐसी बात नहीं। डॉक्टर की टीम में भी लोग होंगे उस टाइम एज प्रेजेंट जो रोटी जो खा रहे थे, कम से 60 से 70 बंदे टेबल लगाए हुए थे हमारे, टेबल और बेंच, उस पर रोटी खा रहे थे। बाकी कंबल डले हुए थे, उस पर बैठे हुए थे। तो 250 बंदा, कम से 200 to 250 बंदा उस टाइम एज प्रेजेंट। जिस तरफ उसकी लहर आई, आधी लहर इस तरफ आई लंगर की तरफ, आधी वो नाले नाले से चलेगी, जो उसने घर पूरे तबाह कर दिए। पूरे उधर चिशोती का एरिया तबाह कर दिया। जो पुल बन रहा था वो भी पूरा तबाह हो गया। तो ये जो लंगर में आपके साथ लोग थे वो भी हमारे लंगर के तकरीबन सारे, मतलब कि समझो कि सारे के सारे बंदे सेफ निकल गए, क्योंकि वो हमारा जो रोटी बनती थी वो ऊपर वाली साइड बनती थी, तो ऊपर वाली साइड में वो टच नहीं हो पाया। जो डाउन वाली साइड में जहां हम रोटी बांटते थे, जो ग्राउंड थी चिशोती मंदिर की, हम तो वहीं पे